देखो ध्यान दीजो, अबे ये सो है जो करत रहो, लेकिन फिर का कर हो हार जितना यहाँ है बोला आपको। हाँ लेकिन अरे मूड़े तेरे है और मूड़े तेरे है और खांसिया है, मूड़े तेरे है और खांसिया है, तेरे खांसिया है, मूड़ पेरे है और खांसिया है, मूड़ पेरे है और खांसिया है। और जैसे ही कहने लगा थे कि न्याय की जड़ हांसी और रोग की जड़ खांसी, और जैसे ही खांसी चली ऐसे घोड़े पेरे है और खांसी आहे, फिर चढ़े तेरे मरिया चढ़े बुखार आहे बुढ़ापे, फिर का कर हो ये मरिया चढ़े बुखार, जब आहे बुढ़ापो बुढ़ापो भैया और सुनो दाऊ, जैसे ही बुखार चढ़ने लगो आगे का हुई के अरे मोड़ी मोड़ा ये कहीं ने सुने, अरे मोड़ी मोड़ा ये कहीं ने सुने, फिर गंगा कसम पे जाके हैं सुनो, अब नहीं बमा कराए। हाँ अरे मोड़ी मोड़ा, अरे मोड़ी मोड़ा ये कहीं ने सुने, और कछु के हैं कछु मन में गुने हैं, कछु तुमसे कहे पर कछु मन में गुने हैं। हाँ हमारे मोहन भैया मंजिला वालों की ओर से 51 रुपया की राशि प्रदान हो रहा है, स्वागत है। नहीं बुंदेली में आप कोनो भी गीत भेज दीजिए। हाँ क्षमा करियो, बुंदेलखंड के रहने वाले हैं, बुंदेली ही गाते हैं। हमारे जो धंधो नंजा के मेरा लाल दुपट्टा उड़ गया रे हवा के झोंके से, नहीं बहुत अच्छी बात। अरे मोड़ी मोड़ा ये कहीं ने सुने हैं, एक ने गंगा का समसन है, देखो हमें नहीं सुन रहे। अरे मोड़ी मोड़ा ये कहीं ने सुने हैं, और कछु के हैं कछु मन में गुने हैं, और मोसिया अरे मोह गिरहे लार, एरे मोह गिरहे लार, ए मोह गिरहे लार, जब आहे मोह
पर हो हार जावे आहे बोला आखिरी बात आऊ अरे आंखों से अंधरा हुई हो आंखों से अंधरा और कानों से बेड़ा अंतरा करते हुए आंखों से अंधरा और कानों से बेरा आंखों से अंधरा और कानों से बेड़ा और नाव धर हो जे फिर तुम रसूरा सब का के सब जने फिर सूरा के हैं तुमसे हमारे हरिदाऊ हड़लाने वालों की ओर से 11 रुपया की राशि प्रदान कर रहे हो कह रहे फिर से मिली क्यों आर आए ने मजा पेल में आंखों से अंधेरा और कानों से बेरा और तना को लगी रहे है सो का हुई सुनो ए घर बारी दे है मार अरे घर बारी दे है मार जब आहे वो घर बारी दे है मार लेकिन हमें हरिदाऊ कह रहे आरे फिर से मिलियो आर फिर से मिलियो आर अरे फिर से मिलियो आर अरे मनवाए ने मजा पे जो मन पे लऊं हते जो मन पे लऊं हते अरे बेमन तुम्हारे रहे नैया जो मन पे लऊं हते देखो पे लऊं हते जो मन पे लऊं हते राधे अरे बेमन तुम्हारे रहे नैया हमारे भैया अजीत सिंह लम्बड़दार जी चीन पहाड़ी वाले और हमारे कल्लू भैया यादव उप सरपंच महोदय 100 रुपया की राशि प्रदान कर रहे बहुत बहुत स्वागत है कह रहे हैं मौसिया जी कि जो मन पेले हते बेमन तुम्हारे रहे नैया हाँ लेकिन हमारे परम सम्मानीय अजीत भैया और हमारे गप्पू भैया सरपंच महोदय और 1 रुपया की राशि प्रदान कर रहे हैं बहुत बहुत स्वागत है कह रहे हमारे मौसिया जी कि जो मन पेले हते बेमन तुम्हारे रहे नैया क्या बात है लेकिन मौसिया जी देखो अरे पेलो प्यारे हते क्या कह रहा है अरे पेलो प्यारे हते पेले प्यारे हते राधे राधे मनो अब तो करे हो गए नीम से पेलो प्यारे हते अब तो करे हो गए नीम से
यादव बेलखेरी वालों की ओर से 200 रुपया की राशि प्रदान कर रहे इसी गीत पर बहुत बहुत स्वागत है। हमारे बाबू भैया चौरसिया जी पंडुआ वाले और हमारे राम नारायण भैया यादव भड़राना वाले और 51 रुपया की राशि प्रदान कर रहे बहुत बहुत स्वागत है। और कह रहे हमारे भैया पहुंच गया जी राम नारायण भैया कह रहे ध्यान दीजिए। अरे कबलो रहे दुर्गा माई, कबलो रहे दुर्गा माई, एक कुआरे कबलो रहे दुर्गा माई, कबलो रहे। अब देखो कुआरे तो भैया रहने पर कैसे, पहली बात तो सुनो, मन चाही होती नहीं ओ प्रभु चाही तत्काल, ओ बलि चाहत आकाश को से भेज दो पाताल। लेकिन श्री रामचरितमानस में गोस्वामी महाराज ने बहुत सुंदर चेतावनी दी है कि जन्म विभाय मरण पुनि सोई और जहां जस लिखो तहां तस होई। क्या बात है। अब अगर कहूं तुम ये बात को अगर कहूं रो रहे हो कि कबलो रहे दुर्गा माई कुंवारे कबलो रहे, तो ये अपने हाथ में नहीं है बातें। हाँ लेकिन बोलो कबलो रहे दुर्गा माई,